डरावनी रातें यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। भूत प्रेत, पिशाच और शैतानों की रोमांचक कहानियाँ आपको इस चैनल पर सुनने को मिलती हैं। अगर आपको ऐसी ही वीडियोस देखना पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हेडफोन लगा लें, कमरे की लाइट्स ऑफ कर लें, क्योंकि ये वक्त हो रहा है डरने का। हेलो दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है और मैं पुरानी दिल्ली का रहने वाला हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको अपने बारे में बताना चाहूँगा। मैं बचपन से ही पढ़ाई में ज़्यादा अच्छा नहीं था। पढ़ना मुझे कभी भी पसंद रहा ही नहीं। शायद इसका कारण था कि क्लास में बाकी बच्चे बहुत तेज़ दिमाग थे, उनके अच्छे नंबर आया करते थे, मेरे नंबर अच्छे नहीं आते थे। इसलिए मैं पिछड़ा हुआ महसूस करने लगा और उसके बाद जैसे पढ़ाई से दूर होता चला गया। छठी क्लास तक पहुंचना मेरे लिए बहुत मुश्किल भरा हो गया था और तब जैसे मेरी ज़िंदगी में एक अलग मोड़ आया। मेरे कई दोस्त काम करना शुरू कर चुके थे। रुस्तम, जो मेरा सबसे अच्छा दोस्त था, वो अपने पिता के साथ दुकान पर ही काम किया करता और उसकी जेब में हर बार 50 से 100 रुपए हुआ करते। मेरे पिता मुझे कभी पैसे नहीं देते थे क्योंकि मैं बिगड़ ना जाऊं, लेकिन अगर मैं खुद काम कर लेता तो मेरे पास पैसे होते। इसलिए मैं स्कूल नहीं जाता था बल्कि रुस्तम के साथ काम किया करता। और रुस्तम के पिता कहते, यहाँ 2 लड़कों के लिए काम नहीं है। इसलिए मैं और जगह काम ढूंढने लगा, छिप छिप कर थोड़ा बहुत काम, जिससे मुझे 100-200 रुपए की कमाई हो जाया करती। और जब आपको पैसे की लत लग जाती है, पढ़ाई में ध्यान नहीं रहता, और इसी तरह मुझे भी पैसे की लत लग गई थी। पहले तो मेरे नंबर काफ़ी कम आया करते थे, लेकिन अब तो मैं स्कूल जाना ही बंद हो चुका था। काम करता गया, पैसे आते गए और धीरे धीरे कई काम किए मैंने। 400-500 रुपए कमाने लगा था मैं। लेकिन मेरे पिता कहा करते थे, पढ़ेगा नहीं तो ज़्यादा पैसे नहीं कमा पाएगा, हमेशा इतने में रह जाएगा। रुस्तम ने भी पढ़ाई छोड़ दी थी, मैंने भी पढ़ाई छोड़ दी। लेकिन अब धीरे धीरे समय बदलता चला गया। जैसे ही मैं 20 साल का हुआ, मुझे महसूस होना शुरू हो गया था मैं पढ़ नहीं पाया, इसलिए मेरे पैसे बढ़ नहीं रहे थे। मेरे जितने दोस्त थे वो पढ़ चुके थे, वो बड़े काम करने लगे थे, ज़्यादा पैसे कमाने लगे थे, और मेरे पास हमेशा छुटमुट पैसे ही होते। कभी मैं लेबर का काम करता तो कभी किसी ढाबे में काम करता। इस बार भी 1000 रुपए तक ही मिलने लगे थे और बाकी तो 10-10, 20-20 हज़ार कमाने लगे थे। गलती का एहसास हो गया था और रुस्तम भी जानता था, लेकिन तब तक रुस्तम के पिता ने वो छोटी सी दुकान काफ़ी बड़ी कर ली थी। भले ही रुस्तम पढ़ ना पाया, लेकिन अपनी दुकान पर बैठकर वो भी 15 से 20 हज़ार कमाने लगा था। मैं क्या करता? मेरे पिता को कोई भी ऐसी दुकान खोलने का अनुभव नहीं था। वो तो मुझे अब भी डांटा करते थे कि मैं पढ़ नहीं पाया। अब मैं जानना शुरू हो गया था कौन से ऐसे काम हैं जो बिना पढ़े किए जा सकते हैं। ढूंढता गया, मुझे कोई काम नहीं मिला। लेकिन तब मैंने सुना पॉलिटिशियन, बिना पढ़े आप पॉलिटिशियन बन सकते हैं। इसीलिए मैं अपने शहर के एक राजनेता को जानता था, उसके पास जाकर उसके जूते चमकाने लगा, उसके लिए चाय लेकर जाने लगा। ये काम मैं मुफ्त में करता जा रहा था, लेकिन जूते चमकाने के लिए आपको ज़्यादा पैसे नहीं मिलते, और वो भी मुझे 10-20 रुपए देता और वहाँ से भगा देता। अब मैं राजनीति में तो आ नहीं सकता था। फिर मैंने ढूंढना शुरू कर दिया, आखिर अब मैं क्या कर सकता हूँ। अब मुझे पता चला कि बिना पढ़े आप बाबा भी बन सकते हैं। तो मैंने सोचा मैं बाबा बनूं तो कैसे बनूं। मुझे तो किसी भी धर्म की ज़्यादा जानकारी नहीं है, ना अपने धर्म की ना दूसरे किसी और धर्म की। लेकिन मेरे दोस्त रुस्तम के पास एक आइडिया था। वो हमेशा ही दुख में रहता था कि उसके कारण मैं भी नहीं पढ़ पाया। वो तो सेट हो गया, मैं सेट नहीं हो पाया और यहीं पर भटकता रहता हूँ। तो उसने कहा, उत्तर प्रदेश में उसके गांव में एक खेत था, वहां पर एक जमीन पर ईंट रख दी गई और वहां पर एक मज़ार बनाई गई। उस मज़ार का बाबा बनकर उसके एक दोस्त ने बहुत सारे पैसे कमाए थे, और मुझे भी उसने कहा, यहाँ पर कोई ऐसी जगह ढूंढो जहां तुम एक छोटी सी मज़ार बना पाओ। लोगों को बेवकूफ़ बनाने से ढेर सारे पैसे कमाए जा सकते हैं। अगर तुम ये काम कर लो तो अच्छा रहेगा। मैंने यही सोच लिया। मैंने शहर का कोना कोना छान मारा और ऐसी ज़मीन ढूंढ ली जो सड़क से काफ़ी दूर थी, खाली पड़ी थी, कोई इस्तेमाल नहीं कर रहा था। वहीं पर मज़ार बनाने को लग पड़ा मैं।
100-200 रुपए जो मेरे आते उससे ईंटें और सीमेंट लेता और वहां पर मैंने एक पूरी मज़ार बना दी। घास साफ किया और वहां पर जाकर दिए जलाने लगा। मैं जब भी जितने दिए जलाता वहां पर उससे ज़्यादा दिए जले हुए होते। आसपास झोंपड़े में कुछ लोग रहते थे, वो भी वहां पर आकर पैसे चढ़ाने लगे। अब जितने पैसे मैंने लगाए थे उससे ज़्यादा कमा चुका था। मुझे पता है मैं बेईमानी कर रहा था, लेकिन अब करता भी क्या, मुझे एक बाबा बनना था, तो वहां उस मज़ार का बाबा मुझे बना दिया गया। सारा दिन मैं वहां पर बैठा रहता और सिगरेट पीता रहता। सब मेरे पास आते और पूछते परेशानी का हल क्या है। मैं लंबी लंबी डींगे हाँक कर उनकी परेशानियों का हल कर देता, और जब भी कोई समझदार आदमी मुझ पर शक करने लगता मैं भी सर हिलाने लगता कि देखो मेरे पास शक्तियाँ आ गई हैं, मैं तुम्हें कुछ कर दूंगा। बाकी लोग खुद उसकी पिटाई कर देते। 15 से 20 लोग मुझे मानने लगे थे, लेकिन तब तक ज़मीन के मालिक को पता चल गया। ये ज़मीन किसी ने खरीद रखी थी, और जब मालिक को पता चला मेरे मानने वाले 20 थे, वहाँ पीटने वाले 50। अच्छी तरह से पिटाई की थी और मुझे वहाँ से भगा दिया। वो बड़ी मुश्किल से बनाई हुई छोटी सी मज़ार भी तोड़ दी गई थी। इसके बाद मैं समझ नहीं पा रहा था काम करूं तो क्या करूं, लेकिन इस धंधे में पड़ने के बाद ये तो समझ गया था लोगों को बेवकूफ़ बनाना बहुत आसान होता है। इसलिए मैं भूत पकड़ने का नाटक करने लगा। मैं लोगों को कहने लगा कि उनकी परेशानियों का हल मेरे पास है। लोगों के मानसिक परेशानियों का हल बड़ी आसानी से किया जा सकता है। मैं जानता था लोगों को कहा जाए कि जो भी परेशानी है वो भूतिया है, जिन्न की है। लोग मेरे पास आते थे, मैं भूत भगाने का नाटक करता और उन्हें वहाँ से भगा देता। इसके बाद धीरे धीरे काफ़ी पैसे जुड़ने लगे थे। मैंने 2 से 3 लाख रुपए कमा लिए थे। मैं चाहता था एक छोटा सा घर ले लूँ, कोई छोटा सा झोंपड़ा भी मिल जाए काफ़ी होगा। यहाँ झोंपड़े भी काफ़ी महंगे होते हैं। शहर से बाहर एक इलाके में मुझे एक घर मिला जो काफ़ी सस्ता था, और वो बेचने वाला खुद चाहता था कि वो घर मुझे दिया जाए। उसे पता चला मैं भूतों को पकड़ता हूँ, भूतों को भगाता हूँ, तो वो घर उसने मुझे सस्ते में बेच दिया। उसने बताया था इस घर में भूतिया घटनाएं होती हैं और ये उनका पुश्तैनी घर है। यहाँ रखे सामान को हाथ तक लगाने की हिम्मत कोई नहीं करता। कहते हैं आस पड़ोस में लोगों को यहाँ से आवाज़ें सुनाई देती हैं। जिस आदमी ने मुझे वो घर बेचा था उसके परदादा भी उसके चंगुल में फंसे थे। वो कोई भयानक सा प्रेत था जो इस घर में रहा करता था। मैंने कहा इस मानसिक बीमारी के कारण मुझे सस्ता घर मिल गया, अब यहीं पर अपना बसेरा बनाऊंगा, और लोगों को बेवकूफ़ बनाना तो मेरा बचपन से काम रहा है। उस घर में रहना शुरू कर दिया था मैंने। टूटा फूटा घर था लेकिन बहुत सस्ते में मिला था। मैंने वहाँ उस कॉलोनी के अंदर भी लोगों को बेवकूफ़ बना बना ढेर सारे पैसे कमाने शुरू कर दिए। भूत हर जगह होते हैं, लोगों के दिमाग में भी, बस आपको चुटकी बजाकर उन्हें बेवकूफ़ ही तो बनाना होता है। एक हफ्ते में वहाँ लोगों को मैंने बेवकूफ़ बनाया था। काफ़ी पैसे कमाए थे, कुछ उधार लिया जिससे घर की साफ सफाई करवाई, और बाद में मुझे पता चला यहाँ बेसमेंट भी है जिसमें पानी भरा हुआ था। सामान भी बहुत ज़्यादा था जो निकलवाया नहीं गया था। मुझे खुशी हुई, आखिरकार कुछ ऐसा सामान मिल गया जो घर के नीचे पड़ा मुफ्त का था। मैंने पानी निकलवाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो वाटर पंप काफ़ी महंगा था, तो हाथ से ही पानी निकाला जाता। नीचे छेद कर दिए जिससे रिश्ता रिश्ता उस फर्श से पानी ज़मीन में चला गया, लेकिन पानी कहाँ से आ रहा था वो जगह भी मुझे बंद करनी थी। अब इस सामान को खंगालने के लिए एक तार मैंने नीचे लगाई और एक बल्ब लगा दिया। ढेर सारा सामान था वहाँ पर। बहुत समय से कम 20 सालों से ये घर बंद था और तब से यहाँ पानी भरता आया होगा। मुझे बस इस सामान में काम की चीज़ें निकालनी है। उन चीज़ों का मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ, और इस बेसमेंट में जहाँ से पानी आता है वो रास्ता बंद करना है, बेसमेंट को भी कमरा बना देना है। अब आखिरकार मेरे पास घर तो हुआ। माँ बाप को अभी यहाँ पर नहीं लेकर आऊँगा। अगर माँ बाप को पता चला मैं कैसे पैसे कमाता हूँ, मेरे पिता हमेशा के लिए मुझसे दूर हो जाएंगे। बाद में बताऊँगा जब बहुत बड़ा बाबा बन जाऊँगा। इस तरह मैं वहाँ बेसमेंट में सामान इकट्ठा करता गया था। वहाँ ढेर सारा सामान मिला था मुझे, लेकिन एक चीज़ पर मेरी नज़र टिक गई थी। वो चीज़ मुझे महंगी लगी। एक टाइपराइटर। वो पुराने ज़माने का टाइपराइटर लग रहा था, बक्से में बंद था।
उस पर काई जमी हुई थी, लेकिन मैं उसे साफ कर सकता था। मैं उस टाइपराइटर को लेकर ऊपर बेडरूम में चला गया। टाइपराइटर को बड़ी सफाई से साफ किया और उसके बाद वो टाइपराइटर मेरे सामने आ गया। मैं हैरान परेशान था। मैं समझ नहीं पा रहा था ये कैसा टाइपराइटर है। अब आप भी सोचने की कोशिश कीजिए। टाइपराइटर का इस्तेमाल पुराने ज़माने में किया जाता था, हो सकता है अब भी किया जाता हो, लेकिन बहुत ज़्यादा कम। ये एक ऐसा टाइपराइटर था जो बहुत नए जैसा लग रहा था, जैसे इसे अभी बनाया गया हो। लेकिन ये 20 साल पुराना था और टाइपराइटर के बिल्कुल बीच में फिंगरप्रिंट सेंसर लगा हुआ था। मैं उसे देखते ही हैरान हो गया था। भाई, टाइपराइटर में फिंगरप्रिंट सेंसर? ऐसी चीज़ 20 साल पहले आ ही नहीं सकती। और ये हर चीज़ के बिल्कुल नीचे था। घर 20 सालों से बंद है तो ये चीज़ भी 20 साल पुरानी होनी चाहिए। 20 साल पहले टाइपराइटर का इस्तेमाल होता था, मैं मानता हूँ। फिंगरप्रिंट सेंसर 20 साल पहले हो ही नहीं सकता। ये कैसा कारनामा है? मैं हैरान तो बहुत हो गया था, लेकिन ज़्यादा सोच नहीं रहा था। एक कमरे में मैंने उस टाइपराइटर को रख दिया। उसके बाद मैं सोचे जा रहा था अब और ज़्यादा पैसे कमाने हैं, कैसे कमाऊं? समझ में नहीं आ रहा था। रात के 11 बजे तक मैं सोचता रहा, लेकिन जब मुझे नींद आने वाली थी, एक ठक ठक की आवाज़ ने मुझे परेशान करना शुरू कर दिया। वो ठक ठक की आवाज़ थी जैसे कोई चूहा या कोई इंसान ही उंगली से किसी चीज़ पर ठक ठक कर रहा हो। बहुत समय ठक ठक आवाज़ आती रही। मैं सोच रहा था हमारे इस घर के पास कोई कुत्ता होगा जो डिब्बे को बार बार ज़मीन पर मार रहा होगा। चलो कोई बात नहीं, आज सो जाता हूँ, कल ऐसी आवाज़ नहीं आएगी। अगले दिन मैं बाहर निकला। मैं और लोगों से जान पहचान बनाना चाहता था, पैसे कमाने की और तरकीबें लगाना चाहता था। अब मन में बेईमानी तो आ ही गई थी। बेईमानी की सारी हदें तोड़नी थी मुझे। उस दिन मैं बहुत भूला और बहुत भटका, लेकिन शाम को घर आ ही गया। घर आने के बाद बहुत थका हुआ था तो खाना खाकर सीधा सोने के लिए चला गया। लेकिन 10 बजे ही वो ठक ठक की आवाज़ फिर से आना शुरू हो गई। कल तो आवाज़ आ रही थी, मुझे लगा बाहर से कोई आवाज़ कर रहा होगा, लेकिन वैसी ही आवाज़ आज भी आ रही है। कोई ना कोई परेशानी वाली बात तो होगी ही। इसके बाद दरवाज़ा खोलकर मैं बाहर चला गया। उस आवाज़ के बारे में जानना चाहता था। एक तरफ से वो आवाज़ आ रही थी, मेरे खिड़की के बाहर से वो आवाज़ आ रही थी और कुछ देर बाद बंद हो जाती, तो मैं खिड़की के पास गया और आवाज़ को सुनने लगा। वो आवाज़ बाहर से नहीं बल्कि दूसरे कमरे की खिड़की से आ रही थी। पिछले कमरे की खिड़की से आ रही आवाज़ मुझे इस खिड़की से सुन रही थी, इसलिए लगा ये आवाज़ बाहर से आ रही होगी, लेकिन आवाज़ तो घर के अंदर से आ रही है। इसके बाद मैंने इन खिड़कियों को बंद किया। बाहर से खिड़कियां बंद करके मैं सीधा घर के अंदर गया और जानने लगा दूसरे कमरे से आवाज़ कहाँ से आ रही है। मैंने उसका दरवाज़ा बंद कर रखा था और दरवाजे को खोला। 2-3 बार वैसे ही ठक ठक की आवाज़ आई और वो आवाज़ बंद हो गई। कुछ देर तक मैं इंतज़ार करता रहा और फिर से वैसी ठक ठक की आवाज़ आई। मैं आवाज़ का पीछा करने लगा, कहाँ से आवाज़ आ रही है। एक कोने की शेल्फ से वो आवाज़ आ रही थी। मैं करीब गया और लाइट जलाई। वो टाइपराइटर आवाज़ कर रहा था, ये कोई चीज़ नहीं थी। अपने आप टाइपराइटर के वो बटन दबाए जा रहे थे, कुछ लिखा जा रहा था। वहाँ कोई पेपर नहीं था। पहले मैं डर गया, सच में असली भूत आ गया। लेकिन अगर मैं ही भूत से डर गया तो सब लोगों को लगेगा मुझ में कोई शक्ति नहीं है, इसलिए मुझे हिम्मत बांधनी पड़ी। अपने आप बटन दब रहे थे। मैं कभी ऊपर से देखता, कभी नीचे से, कभी हाथ मार कर देखता, लेकिन अंदर कोई मोटर नहीं थी। अपने आप वो बटन दबाए जा रहे थे। इसके बाद मुझे लगा ये भूत कुछ कहना चाहता होगा। पेपर, मुझे पेपर लाना होगा। घर में मैं पेपर रखता ही नहीं था। मुझे भले ही हिंदी पढ़नी आती है, मैं 6ठी तक पढ़ा था, लेकिन पढ़ाई लिखाई से दूर रहता था। लिखना मुझे पसंद नहीं था, भले ही आता था, इसलिए घर में कोई पेपर नहीं। ढूंढता रहा, मैं ढूंढता रहा। एक कटी फटी अखबार का टुकड़ा मुझे मिला जिसमें एक सफ़ेद रंग की एडवर्टाइजमेंट थी। उस पर अक्षर लिखे जा सकते थे और समझे भी जा सकते थे। वो पेपर को मैंने काट कर उस टाइपराइटर में लगा दिया। उसके बाद अब चलने लगा वो टाइपराइटर और वहाँ लिखा हुआ था, तुम कौन हो।
ये पढ़कर मैं घबरा सा गया। मैंने भी बोलकर जवाब दिया, मैं टाइप नहीं कर सकता, मैं बोलकर जवाब दूंगा। फिर से उस पर टाइप हुआ, ठीक है बोलकर दे दो, तुम कौन हो। मैंने अपना नाम बताया। फिर मैंने पूछा, तुम कौन हो। वहां लिखा हुआ आया, मैं ये तुम्हें नहीं बता सकता, लेकिन तुम्हारे लिए एक काम दे सकता हूं। मैंने भी कहा, काम दे सकते हो, मैं तुम्हारे लिए काम क्यों करना चाहूँगा। तुम्हें पता भी है मेरा भविष्य कितना बड़ा है, कितना उज्जवल है। मैं तो बहुत पैसे कमाने वाला हूँ, राजा बनने वाला हूँ, मैं किसी के लिए काम क्यों करूँगा। वहाँ पर टाइप हुआ, याद करोगे हमेशा के लिए, ऐसा काम दूंगा, इतने पैसे मिलेंगे, यकीन नहीं होगा, कोई और काम करने की ज़रूरत नहीं होगी। मैं सोचने को मजबूर हो गया, भूत मुझे काम दे रहा है, ये कैसा काम होगा, किसी को मारने का काम तो नहीं। मैं सोचता रह गया, लेकिन उसके बाद मैंने कहा, ठीक है काम करने को तैयार हूँ, एक बार करके देखता हूँ, मुझे पसंद आया तो मैं करता रहूँगा, मुझे नहीं पसंद आया तो मैं नहीं करूँगा। लिखा हुआ आया, ठीक है पहले तुम पेपर लेकर आओ, एक पेपर पर ज़्यादा बार लिखा नहीं जा सकता। मैं भी हंस पड़ा था। उस रात मैं सोना चाहता था, लेकिन बार बार उठ जाता, मैं घबरा जाता। सच में मैंने भूत से बात की है, सच में। अगले दिन सुबह ही मैं पेपर की बड़ी सी गड्डी ले आया था। 400 की गड्डी मिली थी मुझे, काफ़ी ज़्यादा पैसे लग गए थे। अब अगर गड़बड़ हुई और रात का वो सपना निकला तो मैं तो पागल हो जाऊंगा। इतने पैसे लगा दिए मैंने वो कागज़ टाइपराइटर में लगाया और उसके बाद मैंने सवाल किया, तुम कल काम की बात कर रहे थे, क्या अब तुम मुझसे बात कर सकते हो या तुम भूत हो जो रात को ही बात करते हो। अपने आप टाइपराइटर चला था और उस पर लिखा हुआ आया था, मैं कभी भी बात कर सकता हूँ, तुम मुझसे कभी भी बात कर सकते हो, लेकिन अकेले में। तुम्हारे साथ कोई और हुआ तो मैं कभी जवाब नहीं दूंगा। मैंने कहा, ठीक है मुझसे ही बात कर लो, अब बताओ तुम मुझे क्या दे सकते हो। बात सीधी बिजनेस पर करते हैं। मैं तुम्हें क्या दे सकता हूँ, तुम मुझे क्या दे सकते हो। पहले तुम्हारी बारी, तुम बताओ तुम्हारी हद कहाँ तक है। मुझे कुछ पैसे दो, कोई सोना दो, कुछ तो दो जिससे मैं भरोसा कर पाऊँ कि तुम मुझे चीज़ें दे सकते हो। इसके बाद टाइपराइटर में लिखा हुआ आया, तुम्हें वो पैसा ढूंढने के लिए थोड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ेगा, लेकिन तुम्हें उतनी चीज़ मिल जाएगी, लेकिन उसके बदले में मैं काम बहुत ज़्यादा आसान दूंगा। तुम्हें जो इनाम चाहिए उसे निकालने में तुम्हें मुश्किल होगी, जो काम तुम्हें दिया जाएगा वो बहुत ज़्यादा आसान होगा। मैंने कहा, ठीक है तो बताओ। वहाँ उस पन्ने पर जो लिख कर आया था उससे मेरे होश उड़ गए थे। बाहर की तरफ एक कब्रिस्तान है, कब्रिस्तान का रखवाला कोई नहीं है। रात को तुम वहाँ पर जाओगे, 6 नंबर कब्र को खोदोगे जो ऊपर की तरफ ही है। उस बक्से के अंदर एक लाश है जिसे 10 दिन पहले अंदर गाड़ा गया है। अंगूठी सोने की तर्जनी उंगली पर पहनी हुई है, निकाल लो, ये तुम्हारा इनाम है। मैं पहले तो घबरा गया। मैंने कहा, मैं ये काम कर सकता हूँ? तो पन्ने पर लिखा हुआ आया, बेईमानी की हद तोड़ना चाहते थे तो तोड़ो, पैसे कमाने के लिए हर तरह का काम तो करना पड़ता है, और यही तो मुश्किल है। तुम्हें जो पैसे मिलेंगे वो मुश्किल वाले होंगे, पैसे को लेने में मुश्किल होगी, लेकिन तुम्हें जो काम करना होगा वो आसान होगा। मैंने कहा, आज रात कब्रिस्तान में जाकर वो अंगूठी ढूंढ कर आऊंगा, अगर तो मिली मैं तुम्हारा काम करूंगा, अगर मुश्किल हुई तो काम नहीं करूंगा। वहां पन्ने पर आया तो आज से सौदा हो गया, एक रात तुम्हारी, एक रात मेरी। तुम्हारी रात में तुम्हें बताऊंगा कहाँ से पैसे मिलने हैं, मेरी रात में मैं बताऊंगा काम कहाँ करना है। मैंने कहा, ठीक है, लेकिन तभी वहां लिखा हुआ आया, तुम्हें अपना अंगूठा लगाना होगा, यानी कि तुम मानते हो सारी शर्तें। मैंने कहा, अंगूठा कहाँ लगाऊं? नीचे लाइट जलने लगी थी। फिंगरप्रिंट सेंसर पर मैंने अंगूठा रखा और लिखा हुआ आया, सौदा पक्का, जाओ अंगूठी निकाल लो। अब दिन का वक्त था तो मैं एक फावड़ा भी खरीद लाया। अब उस फावड़े से मुझे उस कब्र को खोदना था। मुझे नहीं पता था ये टाइपराइटर मुझे फंसाने की कोशिश कर रहा है या सच में मुझे अंगूठी देने वाला है, लेकिन मैं सोच रहा था, जिंदगी भर सोचता रहा भूत प्रेत नहीं होते। भूत मिल गया। सबसे ज़्यादा खतरनाक भूत कब्रिस्तान में होते हैं। कहीं ये मुझे कब्रिस्तान तो नहीं ले जाना चाहता जहाँ खतरनाक भूत होंगे और उनका सामना करना होगा।
कहीं वो भूत मुझे नोच नोच कर खा तो नहीं जाएंगे। मैं डर रहा था, उससे और सवाल करना नहीं चाहता था। मैं मन की बातें उस तक पहुंचाना नहीं चाहता था। तो मैं पूरा दिन सोचता रहा मुझे करना चाहिए या नहीं। शाम होते होते ये बात किसी से शेयर भी नहीं कर सकता था। निकल पड़ा मैं कब्रिस्तान की ओर। जैसा मुझे बताया गया था, कोई चौकीदार नहीं। वो कब्रिस्तान खाली पड़ा था। वो इतना वीरान था, किसी की हिम्मत तक ना होती कब्रिस्तान में आने की। मुझे तो भूत ने बताया था, इसलिए मैं चला गया। मैंने पूछा भी नहीं खतरा तो नहीं होगा। मैं घबरा सा गया था। वहां मुझे आसपास साए नजर आते रहे। मैं डरता रहा कहीं वो मुझे मारने के लिए तो नहीं आ रहे, लेकिन नुकसान किसी ने नहीं किया। कब्र नंबर 6 खोदनी शुरू कर दी मैंने। मिट्टी एक तरफ उखाड़ उखाड़ कर फेंकता गया। मैं इंतजार कर रहा था कब्र कब निकलेगी। वहां मिट्टी खोदते खोदते नीचे से एक बक्सा निकला। ये शायद किसी ईसाई की लाश थी, इसीलिए बक्से में दफनाई गई थी। बक्सा बिल्कुल साबुत था। मैंने चारों तरफ खोदकर उस बक्से को बिल्कुल अच्छे तरह से खोला। लाश थी, उसमें बदबू आ रही थी। ज्यादा लंबे समय से नहीं दफनाई गई थी ये लाश, ज्यादा पुरानी नहीं थी, लेकिन कीड़े लगे हुए थे। मांस खाया जा चुका था। अंगूठी हड्डी में फंसी हुई थी, मांस तो सड़ गया था। मैंने एक छोटा सा धागा अपने हाथ में रखा, एक बड़े से डंडे में फंसाया और अंगूठी के बीच फंसाकर धागे से अंगूठी को खींच लिया। अंगूठी मेरे हाथ में, लेकिन मैंने रुमाल में लपेट ली। कोई बीमारी ना हो इसमें। अगर इस आदमी को कोई बीमारी हुई, वो बीमारी फैलती हुई मुझे लग जाएगी। अंगूठी को तो घर जाकर ही हाथ लगाऊंगा। कपड़े में लपेट कर उसे जेब में डाल लिया। मिट्टी सही की मैंने, वहां एक भी निशानी नहीं छोड़ी और निकल पड़ा घर की ओर। अब देखता हूं ये अंगूठी किसकी है, सोने की है या चांदी की है या साधारण धातु की है। घर गया मैं, उस अंगूठी को अच्छे से साफ किया और देखने लगा। देखने में वो सोना ही लग रहा था, लेकिन हो सकता है उस पर कुछ न कुछ परत चढ़ाई गई हो। मैं क्या करता, अगले सुबह तक इंतजार किया मैंने, लेकिन अगली रात ही तो मुझे काम करना था। मैं सीधा पहुंच गया सुनार के पास और पता चला अंगूठी असली। अंगूठी का रेट 40,000। 40,000 लेकर घर आया था। एक रात में कभी इतने नहीं कमाए थे। ये तो कमाई का अच्छा साधन बन सकता है। मैं पूरा दिन बहुत खुश। मैं टाइपराइटर के पास ही नहीं गया। खाने पीने की चीजें लेकर आया, उधार चुकाया मैंने और घर में सामान लेकर खुश होकर बैठा था। आज मैंने दीवार पर छोटी सी एलसीडी लगवा ली थी। कितने समय बोर होता रहूंगा, टीवी तो देखा करूंगा अब यहाँ पर। लेकिन रात होते ही वो एलसीडी बंद। घर का सिर्फ एक बल्ब चल रहा था और कोई चीज नहीं चल रही। मैं देखने की कोशिश करता रहा, लेकिन चला ही नहीं। अंधेरा घिरने लगा था, जैसे साया मेरे कमरे में फैल रहा हो। वो साया ऐसे फैल रहा था जैसे कोई शैतानी शक्ति ने कमरा घेर लिया हो। ठक ठक की आवाज आई और मेरे कान खड़े हो गए। भागा मैं सीधा उस तरफ। टाइपराइटर के पास जाकर कहने लगा, मेरे कमरे में कोई साया। वहां लिखा हुआ आया, ये रात मेरी है, आलसियों की तरह थोड़ी ना गुजार सकते हो। अगर तुम्हें काम करना है तो पहले कहते। इनाम लिया है, अब एक काम तो करना होगा, फिर छोड़ना चाहते हो तो छोड़ सकते हो। आज का काम करने को तैयार हो। वक्त 8:30 का था। मैंने हामी भर दी। तभी वहां पर लिखा हुआ आया, एक रस्सी चाहिए, 2 कीलें चाहिए, 1 हथौड़ी चाहिए। इसे तुम्हें इस जगह पर जाकर खरीदना है। पैसे तुम्हारे पास होंगे। इन चीजों को लेकर इस घर में जाना है। 2 कीलों से तुम्हें रस्सी टांगनी है और बस यही काम करके आ जाना है। मैं बाहर की तरफ भागा था। भूत से सौदा किया था। मैं डर गया था कहीं ये मेरे साथ कुछ कर ना दे, लेकिन इस रस्सी से कहीं किसी को मारना तो नहीं है। ऐसा तो कहा नहीं है। वो पन्ना हाथ में पकड़ा हुआ था। जहां का एड्रेस दिया था उस ग्रोसरी स्टोर में पहुंच गया था मैं। 2 कीलें खरीदी, 1 रस्सी खरीदी मैंने और भागा मैं। हथौड़ा मेरे हाथ में था जो मेरे घर पर ही पड़ा हुआ था। मैं सीधा उस घर में पहुंच गया। वहां ताला लगा हुआ था। ये किसी अमीर का घर लग रहा था। मैंने वहां देखा, दोनों तरफ जगह बनी हुई थी कील लगाने की। हल्की हल्की आवाज में कीलें गाड़ी। कोई मुझे पहचानता तो पकड़ा जाता। मैं चोर कहलाना नहीं चाहता था। मैंने दोनों कीलों पर रस्सी गाड़ दी। उसके बाद मैं सुन रहा था घर के अंदर से आवाज आई,
घबरा सा गया, मुझे लगा घर में कोई नहीं है, लेकिन लाइट जली और मैं भागना शुरू हो गया। मैं भागता गया। मैं गेट पर भी नहीं रुका और दीवार फांद कर सीधा अपने घर। डरा हुआ था मैं, कहीं कोई मुझे पकड़ ना ले, कोई चोर ना समझे मुझे लगा था घर में कोई नहीं है, ताला लगा हुआ है, लेकिन घर में तो कोई था। अब क्या करूं मैं? लेकिन अगली सुबह डर खत्म हो गया था। कोई ऐसी घटना हुई ही नहीं, कोई मुझे पकड़ने आया ही नहीं। शाम तक इंतजार किया मैंने, मैं उस तरफ भी गया था, घर के आसपास घूमा था, लेकिन वहां ऐसा कोई माहौल था ही नहीं। फिर से मैं अपने घर आ गया। अब मांगने का समय है, देने का नहीं। अब फिर से मांगूंगा कि मुझे कुछ पैसे चाहिए, वो टाइपराइटर जरूर देगा। दिन के वक्त ही मैं टाइपराइटर से बात करने लगा। आज क्या दोगे तुम मुझे? क्या किसी लाश को फिर से निकालना है जिससे अंगूठी मिलेगी? तब टाइपराइटर से लिखा हुआ आया, नहीं, आज थोड़े आसान पैसे मिलेंगे, लेकिन घबराना मत, आज भूत से मुलाकात होगी तुम्हारी। मैं घबरा गया। मैंने भी सवाल किया, मुझे कोई नुकसान तो नहीं होगा ना? तो लिखा हुआ आया, पहले कोई नुकसान हुआ? काम उतना ही आसान होगा, थोड़ी मुश्किल होगी, लेकिन खतरनाक नहीं होगा ये काम। मैंने कहा ठीक है, मुझे पैसे आसानी से चाहिए, मैं मुश्किल में फंसना नहीं चाहता। ठीक है, लिखा हुआ आया। वहां धुंधली धुंधली आकृति बनी और एक आकार, एक इंसान जो भूत के रूप में था मेरे सामने खड़ा था, मुझे देख रहा था। मेरा मन चीखने को कर रहा था, लेकिन चीखता कैसे? जिम्मेदारी थी कंधे पर, बाबा बना हुआ था, भूत से थोड़े ना डर सकता हूं। मैं अपनी पैंट में ही मूतने तक को तैयार हो गया था, इतना डर चुका था मैं। भूत सामने आकार लेकर खड़ा था, लेकिन जो पहले हो चुका है उससे ज्यादा खतरनाक नहीं था, इसीलिए खड़ा रहा। और उसने आवाज दी, तुम्हें क्या चाहिए? तब टाइपराइटर पर लिखा हुआ आया, इससे कहो इसकी गुल्लक कहाँ है, गुल्लक ये देगा और इसे आज़ादी मिलेगी। मैंने भी उससे कहा, तुम्हें गुल्लक देनी होगी तब तुम्हें आज़ादी मिलेगी। तो वो भूत भी निराशा से नीचे देखने लगा और कहने लगा, ठीक है, अब ये काम भी कर ही देता हूँ, वैसे भी मेरे काम की तो है नहीं। अब वो मेरे साथ चल पड़ा था। घर से बाहर गए और वो रास्ता दिखाने लगा। चलते चलते हम आगे बढ़ रहे थे। वो धुंधला सा था, लेकिन मैं तो जिंदा था ना। यहाँ शाम होने वाली थी, लेकिन अब भी सूरज चढ़ा हुआ था। भूत को कोई मेरे साथ देखता तो शायद डर जाता, लेकिन जैसे वो भूत नजर ही मुझे आ रहा था। कई लोगों के पास से गुजरा था मैं, जैसे हर कोई मुझे पहचान तो रहा था, लेकिन भूत को देख ही नहीं रहा था। चलते चलते मुझे बहुत दूर ले आया और उसके बाद एक पेड़ के नीचे बैठने को कहा। मैंने कहा, क्या हुआ? जल्दी दो, मुझे पैसे चाहिए। उसने कहा, हम भूत हैं, हम रात को काम करते हैं, जगह पर आ चुके हो, काम सिर्फ रात को होगा। तुम्हारे साथ शायद उसने कोई सौदा किया है। मैं वहां पर बैठ गया था और उसके बाद डर के मारे उससे ज्यादा बात कर ही नहीं पा रहा था। आपके साथ अगर भूत बैठा हो, आप कौन सी बात करना चाहोगे? आपकी तो सांस ऊपर अटकी हुई होगी। मेरी भी 2 घंटे सांस वहीं पर अटकी रही। वो भूत मेरे करीब था, मुझे कुछ करेगा तो नहीं, कई सवाल थे मन में। उसके बाद जैसे ही 8 बजे वहाँ काफ़ी अंधेरा घिर चुका था, वो उठा और कहने लगा, जल्दी चलो, मेरे पास ज़्यादा समय नहीं है। भूत के पास ज़्यादा समय नहीं है। पता नहीं कौन सी फैक्ट्री का भूत है जो जाकर काम करने वाला है। ये पीछे पीछे बुड़बुड़ा रहा था। मैं उससे डर भी रहा था। वो मुझे एक बड़े से घर के पास लेकर गया। पीछे लॉन बना हुआ था। एक तरफ का फट्टा हटाने को कहा उसने। फट्टा हटाया मैंने और हम उस फट्टे को हटाकर लॉन के अंदर घुस सकते थे। मैं डरा हुआ था। ये किस अमीर का घर है? कहाँ पर ले आए हो? मुझे फंसा मत देना। तभी वो हंसते हुए कहने लगा, किस अमीर का घर? मरे हुए का घर है, यहाँ कोई नहीं आने वाला। मैंने कहा, मरे हुए का है? पक्का कह रहे हो ना? उसने भी मुस्कुराते हुए कह दिया, हाँ, मेरा ही तो घर है, मेरा घर है और मैं जानता हूँ कहाँ पर वो गुल्लक पड़ी है। मैंने ही तो रखी थी, थोड़े थोड़े पैसे उसमें रखता था। मैं अपने पोते को देना चाहता था, लेकिन मेरा पोता कभी यहाँ आएगा ही नहीं। अब तुम आज़ादी दोगे तो तुम्हें उस गुल्लक का राज बता ही देता हूँ। चलते हुए एक पेड़ के पास गए, वहाँ ज़मीन खोदने को कहा उसने। मैंने ज़मीन खोदी, वहाँ वो मिट्टी की गुल्लक निकली। गुल्लक को तोड़ा मैंने, उसमें बहुत सारे नोट थे। सारे नोट मैंने रुमाल में गाड़ लिए, रुमाल की गांठ बांधी
और वो भूत भी मेरे साथ चलने लगा। हम फिर से घर आए। वक्त बहुत हो चुका था। मैंने उस टाइपराइटर से कहा, मेरा काम हो गया, तुमने वो गुल्लक दे दी। उसके बाद वो भूत भी काफ़ी खुश था। मैंने तुम्हारा काम किया है, तुमने भी दोबारा ये दुनिया एक तरह से दिखा दी। अब मेरे जाने का वक्त है, मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ। वो धुआं वहाँ से गायब हो गया। अब मैं इंतज़ार कर रहा था वो टाइपराइटर मुझे क्या काम देगा। मैंने कहा, बताओ कल रात मुझे क्या काम करना होगा, अभी बता दो। आज रात मैं जान लूँगा तो सामान पहले इकट्ठा कर पाऊँगा। उसके बाद जो उस टाइपराइटर ने लिख कर कहा, मैं हैरान हो गया था। उसने कहा, तुम्हें शहर से बाहर जाना होगा। एक तीखा पत्थर है जो ऊपर से काफ़ी नुकीला है, वही उठाना है। वो छोटी सी पहाड़ी के ऊपर रखा होगा। यह गार्डन की ऊंची सी बनी हुई पहाड़ी है। वहाँ वो बड़े पत्थर को उठाना है, लिफाफे में डालना है और घर ले आना है। कल तुम्हें यही पत्थर गार्डन में रखना है। सड़क के एक किनारे जहाँ मोड़ आता है, पीछे एक बड़ा सा लैंप लगा हुआ है, वहीं घास में इस पत्थर को नोक ऊपर करके रखना है, सही जगह पर। वहाँ पर उसने जैसे मुझे पूरा तरीका बताया था। काम तो करना था, अब मुश्किल नहीं है, बस पत्थर को लाना है और रखना है। इसमें कोई खतरे वाली बात तो है नहीं। मैं सुबह सुबह निकल पड़ा था पत्थर लेने उस बड़ी से गार्डन में। वहाँ पहाड़ी के ऊपर से मैंने वो पत्थर उठाया, सीधा मैं घर पहुँच आया। मैं शाम के वक्त ही पत्थर को रखने भी गार्डन में चला गया। मैंने वो पत्थर रखा और रख कर मैं आ गया। मैंने उस टाइपराइटर से कहा, काम मैंने कर दिया। उसने भी कह दिया, सही काम किया है। अब तुम अगली रात का मांगो, क्या चाहते हो। ये रात का वक्त था, मैं अभी अगली रात का क्या मांगता। मैंने कहा, कल सोच कर मांगूंगा, कल तुमसे अच्छी सी चीज़ मांगने की कोशिश करूंगा। और तुम्हारा काम किया है, तुम भी अच्छी सी पैसे वाली चीज़ मेरे लिए ढूंढ कर रखना। पिछली बार वो गुल्लक को तो तोड़ा, लेकिन 11,000 निकले। अंगूठी से अच्छे 40,000 मिल गए थे। तो वहाँ लिखा हुआ आया, लालच मत करो, जो मिलता है खुश रहो, काम भी कोई ज़्यादा बड़ा नहीं कर रहे। मैं चुप हो गया, उसकी बात में दम था। सुबह उठा मैं और टाइपराइटर के सामने। वो टाइपराइटर मेरा दोस्त बन गया था। वो मुझे इतने पैसे दे रहा था जो शायद कोई नहीं देता। मैंने आज भी उससे बात की, बताओ आज तुम मुझे क्या देने वाले हो। किसी भूत से मिलाओगे या कोई कब्र खुदवाओगे, बताओ तो ज़रा। अगली सुबह उस टाइपराइटर से मैंने मांगा, मुझे और पैसे चाहिए। उसने भी वहाँ पर मुझे लिखा, इंतज़ार करो। वहाँ आधे घंटे बाद धुआं सा बना और एक परछाई तैयार हुई। परछाई के बाद उसको आकार मिला और वहाँ पर एक स्वरूप बना। ये भूत था, लेकिन ये किसी लड़के का भूत था। उस लड़के की उम्र 30 से 32 साल की रही होगी। वो मेरे सामने खड़ा था और हैरान था। वो इधर उधर झांक रहा था। मैं जिंदा हो गया। मैंने कहा, नहीं नहीं, तुम जिंदा नहीं हुए हो, तुम भूत हो। इस समय यहाँ पर तुम्हें बुलाया गया है, तुम्हें मुझे कुछ देना होगा। मैं टाइपराइटर की तरफ देखने लगा। उस टाइपराइटर में लिखा गया, तुम्हारे पास 20,000 रुपए होंगे जो तुमने छिपा कर रखे थे। वो पैसे किसी और के काम नहीं आएंगे। तुम्हारे पास वैसे भी कई पैसे हैं, तुम्हारे घर वालों के पास काफ़ी पैसे हैं, वो 20,000 मुझे दे दो। मैंने भी उससे ये सब कह दिया। वो कहने लगा, इससे मुझे क्या फ़ायदा होगा। मैंने भी उस टाइपराइटर की तरफ देखना शुरू कर दिया। हाँ, इससे इसका क्या फ़ायदा। तो टाइपराइटर ने लिखा, तुम्हें आज़ादी मिलेगी। तुम अधर में फंसे हुए हो, बार बार थोड़ा सा जिंदा होते हो, दर्द सहते हो, उसके बाद दोबारा मर जाते हो। तुम्हें आज़ादी मिलेगी, तुम उस भंवर में फंसे नहीं रहोगे। मैंने कह दिया, हाँ तुम्हें ये सब मिलेगा। तब वो निराश सा होकर कहने लगा, इसका मतलब उम्मीदें छोड़ देनी चाहिए। ठीक है, मुझे सौदा मंजूर है, लेकिन हमें वहाँ पर रात को जाना होगा। मैंने कहा, ठीक है, तब तक तुम यहाँ पर रहो, खाओ पियो, क्या खा सकते हो। वो थोड़ा गुस्सा हो गया था। मैंने पूछा, क्या हुआ, गुस्सा क्यों हो गए, खाने पीने को तो कहा है। वो गुस्साता हुआ चला गया और मैंने टाइपराइटर की तरफ देखा, ये गुस्से में क्यों है। तो उसने कहा, भूत खाते पीते नहीं, लेकिन तलब बहुत लगती है, उसे गुस्सा मत दिलाओ। मैं शांत हो गया। पूरा दिन घर में भूत के साथ था, बातें करना चाहता था, लेकिन वो खिड़की से बाहर देखता रहा।
मुझे कहता रहा मुझे बाहर ले जाओ। मैंने कहा बिना काम के नहीं, मैं तुम्हें बाहर नहीं ले जाने वाला, भूत को बाहर छोड़ने वाला नहीं। साथ जाओगे, काम करोगे, वापिस आओगे और निकल लोगे, तुम्हारा काम यही है। उसकी नज़रों में निराशा भरी हुई थी। रात होने का हमने इंतज़ार किया। उसके बाद वो मेरे साथ चल पड़ा। पहले वाला भूत काफ़ी बात कर रहा था, इसने तो ज़्यादा बात ही नहीं की, बस मेरे साथ चलता रहा। वो मुझे एक घर के पास ले गया। उसके बाद वो तो दीवारों को पार कर सकता था, लेकिन मुझे तो वो दीवार फांदनी थी। मैं दीवार फांद कर अंदर पहुंचा और उसने कहा घर के अंदर जाना होगा, अलमारी के अंदर 20,000 रखे हैं। मैं घबरा सा गया। अंदर लाइट जल रही थी। यहाँ तो कोई रहता होगा, चोरी मैं नहीं करूँगा। उसने कहा चोरी नहीं है, ये मेरा ही तो घर है और मैं जानता हूँ यहाँ पर वो नहीं होंगे। मैंने कहा तुम तो मर चुके हो, तुम्हें कैसे पता वो यहाँ पर नहीं होंगे? उसने निराश सी नज़रों में कहा देखो मुझे और दुखाओ मत, मैंने तुम्हें कहा है नहीं होगा कोई, अंदर जाओ, पैसे उठाओ और यहाँ आ जाओ। इस घर को खुला छोड़ा गया है, यहाँ कोई नहीं है, तुम्हें पता नहीं है क्या हुआ, तुम पैसे ला सकते हो। मैं जल्दी से भागकर अंदर गया, अलमारी खोली, 20,000 रखे थे। मैंने वो 20,000 लिए, जेब में डाले और मैं बाहर आ गया। दरवाजे खुले थे सारे, जैसे यहाँ पर रहने वाला कहीं भाग गया हो या कोई ज़रूरी काम पड़ा हो उसे। मैं उस भूत के साथ अब वापस आ रहा था। वो मेरे साथ बहुत निराश, पता नहीं क्यों। भूत पर भी तरस खाना चाहिए या नहीं, लेकिन उसने मेरी मदद की थी। भले ही ये टाइपराइटर ने किया था, लेकिन इसने भी तो मदद की। ये मरा है, इसने अपने पैसे मुझे दिए हैं। मैं उसकी निराशा का कारण जानना चाहता था। मैंने पूछ लिया सच बताओ, झूठ मत बोलना, तुम निराश क्यों हो? इतने ज़्यादा निराश? अब तुम मर चुके हो, तुम्हें उस दुनिया में जाना होगा, इस दुनिया को हमेशा के लिए छोड़ना होगा। तो उसने कहा अभी मरा नहीं हूँ, अधमरा हूँ। मैंने कहा क्या मतलब अधमरा हो? तुम मरे हुए हो इसीलिए तो भूत बने हो। तब उसने कहा नहीं, मैं कोमा में हूँ। कभी कभी थोड़ी सी जाग आती है, आंखों के बीच से मैं पहचान पाता हूँ अपनों को, लेकिन फिर इस दुनिया में ज़्यादा बढ़ जाता हूँ। मेरा एक्सीडेंट हुआ है और मैं कोमा में जा चुका हूँ। डॉक्टर बचाने को लगे हुए हैं, एक ही तो दिन हुआ है, लेकिन उनका मानना है शायद मैं बच ना पाऊँ। मैं तो इस दुनिया में पहुँच गया हूँ, शायद मुझे बचाया ना जा सके, लेकिन मैं अधर में फंसा हुआ हूँ। मैं इस तरह अधर में बहुत लंबे समय तक फंस सकता हूँ। वहाँ उस अंधेरे में एक शक्ति ने मुझे कहा है कि तुम्हें आज़ादी मिल जाएगी अगर तुम एक काम कर दो। तो मैं यहाँ आ गया। मैं वो दर्द बार बार सहना नहीं चाहता। शायद मैं कोमा में बहुत लंबे समय तक फंस जाऊं और वो कर्ज मेरे अपनों पर चढ़ जाए। मैं आज़ादी चाहता हूँ। अब मरने वाला तो हूँ ही, इतना बुरा एक्सीडेंट हुआ है मेरा। शराब पीकर गाड़ी चलाने का नतीजा यही तो होता है। मैं इस तरह इतना ज़्यादा शराब पीने लगा था कि कुछ कर ही नहीं सकते थे। मुझे उस पर भरोसा नहीं था। मैंने कहा रात तो पूरी पड़ी है, मुझे यकीन दिलाओ, कहाँ है तुम्हारा शरीर? वो मुझे ले गया एक अस्पताल में। अस्पताल में रात को जाना इतना मुश्किल भरा नहीं होता। अगर सिक्योरिटी गार्ड को 1,000 रुपए दो तो काम हो जाता है। अब मुझे ढेर सारे पैसे मिलने लगे थे तो 1,000 रुपए से मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन दिल की संतुष्टि हो जाएगी, सच्चाई का पता चल जाएगा। वो रूम नंबर 3, जिसके बाहर कई लोग थे जिनकी आंखों में आंसू थे। मैं वहां पहुंचा था। मैं सोच रहा था भूत को कोई देखेगा तो नहीं। किसी को नजर नहीं आया। उन्होंने पूछा मुझसे तुम कौन हो? भूत ने कहा था कह देना, मेरे साथ कभी काम किया था। जब मैं मिर्ज़ापुर गया था तब तुम मेरे दोस्त बने थे, उतनी दूर से मिलने के लिए आए हो। मैंने वैसा कहा। उन्होंने इशारा कर दिया तुम अंदर जा सकते हो, लेकिन सब बहुत रो रहे थे। मैं उस कमरे में गया था और वो अधमरा शरीर, इतने जख्म थे उस शरीर पर, इतने, शायद वो उठ नहीं पाएगा, शायद वो मरेगा, लेकिन मशीनों के कारण उसे जिंदा रखा गया था। इसीलिए बार बार वो थोड़ा जिंदा होता फिर मर जाता, लेकिन मशीनें उसे जिंदा किए हुई थी। वही चेहरा, मैं जान गया सच में यही है। उसकी आंखों से आंसू निकलने वाले थे, लेकिन भूत की आंखें नम तो होती हैं, पानी नहीं निकलता। उसके साथ मैं बाहर आ गया। मैं किसी से बात नहीं करना चाहता था, क्योंकि वो भूत खुद चाहता था उसे ये दुनिया छोड़नी है। वो मोह में फंसना नहीं चाहता।
इससे उसके परिवार का ही नुकसान होगा। मैं भी बहुत निराश सा था। उसके साथ अपने घर आया था, उसे विदा किया था। अब ऐसा हो गया था जैसे भूत से लगाव हो गया। मैंने उस टाइपराइटर से कहा था, क्या मैं इसे बचाने के लिए कुछ कर सकता हूँ? तो उसने कहा था, सिर्फ आज़ादी दिला सकते हो, इसकी गलती बड़ी है, ये बच नहीं पाएगा। उसे मैंने विदा किया और वो पैसों को, पहली बार मुझे पैसे कीमती नहीं लग रहे थे, मुझे जिंदगी कीमती लग रही थी। हमेशा से मैं सोचा करता था बाबा बन जाऊं। उस मज़ार में भी मैं बाबा इसीलिए बना था क्योंकि पैसे मुझे ज़रूरी लगते थे। दुनिया में सबसे कीमती चीज़ अब जान गया हूँ, सबसे कीमती पैसे नहीं होते, ज़िंदगी होती है। जैसे एक भूत ने मुझे बहुत कुछ दिखा दिया था। जब उसका शरीर वहाँ पड़ा था, भले ही वो कितना भी अमीर होता, खुद को बचा नहीं पाता। इसीलिए ज़िंदगी ज़रूरी होती है, पैसे नहीं। अब मैं क्या करता, उसे विदा किया और वहीं पैसे रखकर मुझे लगा मुझे ज़्यादा पैसों की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन उस टाइपराइटर ने कहा, तुम्हें पैसे मिलते जाएंगे, काम करते रहना होगा। तुम अब काफ़ी काम कर चुके हो, इसे छोड़ नहीं सकते। मैंने कहा, वो ठीक है, लेकिन अब मैं तुम्हारा काम करना चाहूँगा। मुझे पैसे अब कभी कभी चाहिए जब सच में लगे कि ज़रूरत है, और ज़्यादातर अब मुझे किसी और के पैसे नहीं, मुझे कमाई जैसे पैसे चाहिए। तुम क्या मुझे रास्ते दिखा सकते हो जिससे मैं पैसे कमा पाऊँ? उसने भी हामी भर दी थी। ठीक है, अगर तुम्हें कम पैसे चाहिए तो एक और तरीका है। तुम्हें हर महीने एक पार्सल आएगा, उस पार्सल में ज़रूरत के 30-40 हज़ार होंगे। अगर तुम उससे गुजारा कर सको तो तुम काम करते रहो। मैंने हामी भर दी। हर दूसरे दिन अब मुझे काम करना होता। काम बहुत आसान होते, कभी कभी तो 10-15 दिन तक कोई काम मिलता ही नहीं। एक बार तो 3 महीने तक कोई काम नहीं दिया गया था। इस तरह मैं 5 सालों तक ये काम करता रहा। कभी कहीं पर पत्थर रखना होता, कभी किसी जगह किसी मोड़ पर एक कील रखनी होती। ऐसे छोटे छोटे काम 5 साल तक। मुझे कभी महसूस ही नहीं हुआ मैं क्या कर रहा था। एक दिन अचानक मैं घूमता घूमता उसी जगह पहुंचा था जहां से मैंने काम शुरू किया था। कीलें और वो रस्सी, वो घर काफ़ी पुराना हो चुका था। 2 कीलें अब भी मुझे वहाँ पर दिख रही थी। मैं जान ही नहीं पाया आखिर मैंने जब ये काम किया, इससे किसी को क्या मिला, उस टाइपराइटर को क्या मिला। मैं घर आ गया था। 5 सालों में काफ़ी पैसे कमा लिए थे मैंने। मैं उन पैसों को इन्वेस्ट करके बढ़ा भी रहा था। टाइपराइटर से बहुत कुछ सीख रहा था। वो भूत जो मुझे कभी कभी खास जगह लेकर जाते, मैं उनसे भी बहुत कुछ सीखता। दोस्त बनाता था भूतों को मैं। इस तरह कई ऐसे लोग भी थे जो शेयर मार्केट का काम करते थे, बड़े बिजनेसमैन, उनसे बहुत कुछ सीखा, पैसे कमाने के तरीके। कभी कभी भूतों से मिलने का मन होता, लेकिन पैसों का नहीं, सिर्फ भूतों को बुलाता और वापस भेज देता। इस तरह मैं काफ़ी अमीर हो गया था। लेकिन 5 साल बाद मुझे जानना था मैं काम क्या करता हूँ। इंटरनेट पर सर्च किया था मैंने, तब जाकर वहाँ क्या हुआ था 5 साल पहले, उस घर का इतिहास निकाला था। तब इतनी अजीब चीज़ मेरे सामने आई, मेरे होश उड़ गए थे। वहाँ एक बूढ़ा रहा करता था जहाँ से मैंने पहला काम शुरू किया था। एक अखबार का आर्टिकल था। वो बूढ़ा दिमागी तौर पर काफ़ी अजीब हो गया था। वो पागल सा हो रहा था, लेकिन वो अमीर काफ़ी था। उसने बुरे काम काफ़ी किए थे, लेकिन पैसे की मदद से वो हर जगह बच गया था। लेकिन दिमागी संतुलन उसका खोने लगा था। वो कीलें और रस्सी लेकर घर में टांगता रहता। वो घर को इतना अच्छा बनाना चाहता था कि देखने में लगे जैसे पुराने ज़माने का घर है। छत पर रस्सियों से उसने काफ़ी अच्छे डिज़ाइन बनवाए थे। उसने जो टेबल बनवाए थे वो भी रस्सियों के। दीवारों पर कीलों से रस्सियाँ टंगी हुई थी जिससे पुराना लुक आता था। लेकिन वो एक कातिल था जिसने कई लोगों को रस्सी से लटका कर मारा था, लेकिन केस साबित हो ही नहीं पाए थे। केस चले थे, बाद में निकल कर आए थे। वो अपने घर से उस रात बाहर निकला था, दरवाज़ा खोला और उसका पैर फंसा था उसी रस्सी में। उसका सर उस सीढ़ी से टकराया था और उसका सर खुल गया था। खून निकला था सर से। ना वो चीख पाया, ना वो बोल पाया, और उसकी मौत
वहीं पर हो गई। मैं लैपटॉप के सामने सन्न था। मैंने मारा था उसे, असल में वो रस्सी मैंने लगाई थी, उसने खुद नहीं लगाई। पुलिस को भी लगा था ये रस्सी उसने लगाई और उसकी मौत का कारण भी वो खुद बना। ये मैं था जिसने उसे मारा था। मैं नेट पर सर्च करने लगा। दो दिन बाद वहाँ गार्डन में क्या हुआ, मैंने पत्थर रखा था वहाँ। 2 दिन बाद के अखबार, और उसमें एक आर्टिकल मेरी टांगें कपा गया था। वहाँ एक लड़की जिसकी उम्र 32 साल थी, वो विवाहित लड़की थी, लेकिन उसने अपने पति को छोड़ दिया था। वो लड़की जब पार्क में घूम रही थी तब उसका पैर वहाँ पानी पर पड़ा और पैर फिसल गया। उसका सर घास पर टकराना चाहिए था, लेकिन वहाँ पर एक तीखा पत्थर पड़ा था जो बिल्कुल उसके सर में धंस गया। वहीं पर उसके सर में वो पत्थर धंसा और खून निकला। अस्पताल ले जाया गया लेकिन बचाया नहीं जा सका। दूसरा कत्ल था वो मेरा। वो पत्थर मैंने रखा था, मेरे कारण उस लड़की की मौत हुई थी। मैं हिल चुका था। जैसे जैसे मैं और चीज़ें निकालता चला गया, मैं जानता चला गया मेरी हर एक कोशिश, मेरे द्वारा किया गया हर एक काम एक मौत का जिम्मेदार था। कभी कभी 15 दिनों में, तो एक बार 3 महीने बाद। मैंने हल्की सी कील भी रखी तो वो एक ऐसी गाड़ी के टायर में फंसी जो टायर पंचर हुआ एक मोड़ पर, और वो गाड़ी खाई में जा गिरी। वो डूब कर मरा था। बहुत सारी कहानियाँ, किसी को पता तक नहीं होगा, हर कड़ी मुझसे जुड़ रही थी। मैं सीधा उस टाइपराइटर के पास गया था, सवाल किया था, तुम कौन हो तुम? मेरी हर गतिविधि से एक मौत का कारण बन रहे हो। तुम कौन हो? कोई शैतान हो तुम? उस टाइपराइटर पर जो शब्द निकले थे उसने मुझे हिला दिया था। मैं नर्क का देवता हूं, मौत का कारण उनके जिनको कोई और सजा दे नहीं सकता। ऐसे बुरे लोग जिनके कर्म बहुत बुरे हो चुके हैं और फल मिलने का समय आ गया है, मैं वो काम करता हूं। उन बुरे लोगों को मारना ही मेरा काम है जो अंत के करीब आ गए हैं अपनी गलतियों के कारण। हर एक जिसको तुमने मारा, जिसका कारण तुम बने, वो कोई अच्छा नहीं, बहुत बुरे लोग थे, लेकिन वो पकड़े नहीं जा रहे थे। भगवान हर किसी के लिए एक मौत का कारण बनाता है। मैं नर्क से उन्हें बुलाता हूं जिनका समय आ जाता है। तुम मेरे लिए 5 सालों से काम कर रहे हो। मैं घबरा सा गया था। नहीं, मैं ये काम नहीं कर रहा। उसके लिए तो मौत के दूत आते हैं ना। तो वहां पर कई उल्टे पुल्टे अक्षर निकले थे। वो उल्टे पुल्टे अक्षर टाइपराइटर छापे जा रहा था। जब वो पूरा पेज भर गया तो अक्षरों से जैसे एक चित्र सा बना था। दूर रखा था मैंने उस चित्र को। वो एक भूतिया सा चेहरा था। उसके नीचे लिखा था, तुम ही तो मेरे दूत हो, मौत तुम ही तो लेकर आते हो, कारण तुम ही तो बन रहे हो 5 सालों से। ऐसे ही मेरे कई दूत हैं। ये टाइपराइटर ही एक माध्यम नहीं है, हर जगह अलग अलग माध्यम। जो बुरे होते हैं, मौत करीब आती है, कारण कोई बनता है। बुरे बच नहीं सकते, ये दुनिया चलती रहेगी। मैं वहां से भागना चाहता था लेकिन दरवाजे बंद हो गए। अंधेरा काला साया छा चुका था। मैं जानता था मैं सच्चाई जान गया हूं, अब ये मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा। मैंने उससे माफ़ी मांगी थी और शब्द आए थे, तुम्हें ये काम छोड़ना होगा तब तुम जा सकते हो। मैंने कहा, काम छोड़ना होगा? मुझे मारना मत। तो उसने जवाब दिया, तुम्हारे कर्म बुरे हैं लेकिन इतने बुरे नहीं कि मौत दी जाए। अगर तुम उस समय मेरे पास ना आते तो जो काम, जो बेईमानियां कर रहे थे, तुम्हें मौत के करीब लेते जाते। ऐसा बाबा बनकर मौत के करीब जा रहे थे लेकिन तुम्हें सही जगह ले गया। तुमने उसके बाद कोई बुरा काम नहीं किया। वो सारे कर्म मेरे हैं। मैं नर्क का देवता हूँ। मैंने तुमसे काम करवाया। तुम्हारे वो बुरे कर्म नहीं कहे जाएंगे, इसलिए तुम्हारे मरने का समय नहीं है।
मैं बुरा नहीं हूं, मैं किसी ऐसे को नहीं मारता जिसका समय ही ना आया हो। तुम्हें अंगूठा लगाना होगा। मैंने उस टाइपराइटर पर अंगूठा लगाया था और उसके बाद लिखा आया, यू आर फायर्ड, तुम्हें काम से निकाला जाता है। अब मैं उस घर से भाग पाया था। मैं अपने दोस्तों को बता रहा था, मैंने इस्माइल को बताया था, लेकिन वो टाइपराइटर मेरे उस घर में नहीं था, वहाँ से कहीं जा चुका था। उस घर के पुराने मालिक से भी मैंने बात की थी, लेकिन वो भी कुछ नहीं जानता था। उसने कहा उसके दादा को पता था, वो अजीब सी बातें करते थे, कोई नर्क का देवता है, वो नर्क का देवता लोगों से काम करवाता है, वो लोगों को मारता है। हर कोई उस पर हंसता था, मेरे दादा का मजाक बनाते थे। उन्होंने पुलिस में कंप्लेंट भी की थी, लेकिन किसी ने बात ही नहीं मानी थी। मैं सन्न हो गया था, दोबारा उस घर में आ गया था। वो टाइपराइटर मुझे कभी दोबारा नहीं मिला। जिसे भी मैंने अपनी कहानी बताई वो मुझे पागल कहता रहा। मेरे पास अब इनकम का और सोर्स नहीं था। ये टाइपराइटर अब मुझे पैसे देने वाला नहीं था, क्योंकि मैं इसका काम नहीं कर रहा था, लेकिन उन पैसों से मैंने सही किया था। छोटे मोटे बिजनेस खोले थे और उनसे मुझे पैसे आ रहे थे। भूतों से सीखा था मैंने काम करना, और पैसे की इज्जत करना नर्क के देवता से सीखा था। जिंदगी कैसे चलती है नर्क के देवता से सीखा था। बुराई क्या होती है मैंने नर्क के देवता से सीखा था।